सोमिल, ए शोभित, क्या कर रहा मेरा बच्चा, मेरा छोना राजा बच्चा, क्या कर रहा है? शोभित, दीदी ने नाम रखा है सोमिल, है ना? और मम्मा क्या बुलाती? शोभित। शोभित क्या कर रहा है? हिचकी ले रहा है। कैसे? ओ ऐसे, ओ ऐसे। पला पला बच्चा है मेरा, प्यारा बेटा है, और मेरा राज दुलारा है, मेरा हीरो है। क्यों?